बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। गाड़ी है MG। इस गाड़ी के अंदर मसला जनाब ये आ रहा है कि ये गाड़ी देखें टोटल चली हुई है 29,000 किलोमीटर। इस गाड़ी को जब हम स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने के बाद जो है वो गाड़ी को थोड़ा सा आगे पीछे ऐसे करते हैं ड्राइव, या फिर थोड़ा थोड़ा सा एक्सीलेटर दें, तो यह चलती हुई गाड़ी को भी जब एक्सीलेटर छोड़ के दोबारा दें तो बाहर से जो है ना वो कर कर की आवाज़ आती है। ठीक है, मैं जो है वो एक दफ़ा आपको इसकी आवाज़ सुना देता हूँ और उसके बाद जो है वो इसका फॉल्ट डायग्नोज करते हैं कि इसके अंदर किस चीज़ का मसला है। वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से फ़ायदा हासिल होगा। तो इंजन जनाब जो है गाड़ी का स्टार्ट है। आप जो है ये आवाज़ सुने, एक तो इसके इंजन का अपना साउंड है, उसके अलावा जो है ना कुर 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 इस तरह की एक आवाज़ आती है जब इसको एक्सीलेटर देते हैं ना थोड़ा थोड़ा, तो आवाज़ करता है इंजन। ठीक है जी, जो चीज़ निकालूंगा उसकी सही पार्ट की भी आपको आवाज़ सुनाऊंगा कैसी होती है, जो चीज़ ख़राब निकलेगी उसकी भी आपको आवाज़ सुना दूंगा ताकि आपको जो है वो आइडिया हो सके कि सही चीज़ कैसी है और ख़राब कैसी है। तो खैर इसकी जो है वो हमने साइड की पूरी की जो है वो चेकिंग कर ली है, चीज़ें जो है हमने चेक की हैं। तो इसमें जो ख़राब चीज़ है वो मैं निकाल के आपको दिखाता हूँ कि कौन सी चीज़ है वो इस गाड़ी के अंदर ख़राब है और उस चीज़ का जो है वो हल क्या है। तो इस गाड़ी का जो है वो हमने जनाब ऑल्टरनेटर यानी जनरेटर बाहर खोला है और इसका काम क्या करवाया है कि इसकी जो है ये वाली पुली ये चेंज करवाई है, भाई खुद करवा के लेके आए हैं। अब ये होती है फ्लाई व्हील वाली, ये देखें मैं आपको घुमा के दिखाता हूँ, ये देखें। ठीक है जी, जो सही पुली है उसकी आवाज़ इस तरह की होगी, एक साइड को फ्री घूमती है, एक साइड को जो है वो टाइट होती है। ठीक है, इसको सादा पुली भी लग जाती है लेकिन यही लगवानी चाहिए, इसका फ़ायदा है। ठीक है जी, अब ये एक पुली जो है ये एक झरी ज़्यादा वाली लगी है, मिल गई है, यही गनीमत है, क्योंकि चाइना की गाड़ियों की जो है ना वो यही परेशानी होती है। लेकिन खैर ये फ्लाई व्हील वाली जो है वो पुली इसको लग गई है। उसके अलावा जो है इस गाड़ी का जो बेल्ट वाला टेंशनर होता है ना, जैसे यारिस वगैरह में आता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये देखें जनाब, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें। ठीक है जी, ये चीज़ जो है अक्सर यारस वगैरह में आवाज़ कर जाता है लेकिन इसके अंदर जो है मसला नहीं था, ये बिल्कुल ठीक था। यहाँ से टचिंग होती है ना अक्सर, लेकिन ये बिल्कुल ठीक था। उसके बाद आती है जनाब ख़राब की आवाज़। ठीक है, ये वाली जो इसकी पुली है ये ख़राब है। ठीक है, इसकी अब आवाज़ सुनिएगा। ठीक है, ये देखें इस तरह की जो है इसकी आवाज़ होती है। ये वाली पुली जो है ये पूरी झरियों की, ये जेन्युइन थी क्योंकि उसके ऊपर लगी हुई, लेकिन ये ख़राब हो गई थी। भाई कहते थे यार एक एक्स्ट्रा साउंड आता है गाड़ी के अंदर जो है ना बड़ा बारीक सा, वो डायग्नोज किया तो इस चीज़ की जो है वो आवाज़ थी, बाकी चीज़ें सारी ओके थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ जनाब इसकी पुली चेंज करवाई है। वो देखें सामने एक जरी जो है ना वो ज़्यादा है, बेल्ट जो है उससे जो है मैं आपको ज़रा दिखाता हूँ, ये देखें एक जरी जो है ना पुली ज़्यादा चौड़ी है, लेकिन खैर उसका मसला नहीं आ रहा, बेल्ट अलाइन है, गाड़ी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह ओके हो गई है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।